Good morning, students. How are you? Fine. Okay, today we will read your English book. हम आज क्या पढ़ेंगे? आपकी इंग्लिश बुक प्रेप क्लास की, इसका चैप्टर 5 साउंड ऑफ CH एंड CK. साउंड ऑफ CH एंड CK. जो CH और CK वर्ड है वो हमें पढ़ने हैं आज. तो देखिए, पहले पढ़ेंगे हम CH साउंड वर्ड. CH साउंड वर्ड. ओके, तो देखिए CH साउंड वर्ड में है CHIR चेयर, CHILD चाइल्ड, CHILLI चिल्ली, LUNCH लंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, CHEEK चेक, BITCH बीच, CHRRY चेरी, BESCH बीच. ये है आपके CH साउंड वर्ड. आपको 10 लर्न करने हैं आपके प्रेप क्लास में. हर साउंड वर्ड कुछ भी है वो सब 10 लर्न करने हैं. तो कौन कौन से हैं? CHIR चेयर, CHILD चाइल्ड, CHILLI चिल्ली, LUNCH लंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, CHEEK चेक, BITCH बीच, CHRRY चेरी, BESCH बीच. ये आपके CH साउंड वर्ड है. कौन कौन से हैं देखिए, एक बार फिर से करवा देती हूँ. CHIR चेयर, CHIR चेयर, CHILD चाइल्ड, CHILD चाइल्ड, CHILLI चिल्ली, CHILLI चिल्ली, LUNCH लंच, LUNCH लंच, BUNCH बंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, WATCH वॉच, CHEEK चेक, CHEEK चेक, BITCH बीच, BITCH बीच, CHRRY चेरी, CHRRY चेरी, BESCH बीच, BESCH बीच. ये क्या है आपके CH साउंड वर्ड. क्या है? CH साउंड वर्ड. फिर से एक बार कर लीजिए रिवाइज. CHIR चेयर, CHIR चेयर, CHILD चाइल्ड, CHILD चाइल्ड, CHILLI चिल्ली, CHILLI चिल्ली, LUNCH लंच, LUNCH लंच, BUNCH बंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, WATCH वॉच, CHEEK चेक, CHEEK चेक, BITCH बीच, BITCH बीच, CHRRY चेरी, CHRRY चेरी, BESCH बीच, BESCH बीच. ये क्या है आपके? बताइए. CH साउंड वर्ड. क्या है? CH साउंड वर्ड. क्या है ये? CH साउंड वर्ड. तो हमने क्या पढ़े? ये CH साउंड वर्ड. जो मैंने 10 आपको CH साउंड वर्ड लिखाए हैं आपको लर्न करने हैं. अब हम करेंगे जो आपकी बुक में दिए गए हैं वो CH साउंड वर्ड.
देखिए सबसे पहले है CHIR चेयर, फिर है CHILD चाइल्ड, फिर है CHILLI चिल्ली, फिर है CHOCOLATE लैट चॉकलेट, फिर है LUNCH लंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, PEACH पेज, CHICKEN चिकन, CHEE चिक, CHEQUE चैक, CHERRY चेरी, BITCH बीच, TEACH टीच, BEACH बीच, LEACH लीच। ये जो साउंड वर्ड है ये आपकी बुक में दिए गए हैं। टोटल जो आपकी बुक में थे उन्हीं में से मैंने आपको 10 लिखाए थे। ये सारे हैं। सबसे पहले CHIR चेयर जो आपकी बुक में लिखा हुआ है, देखिए CHIR चेयर, CHILD चाइल्ड, CHILLI चिल्ली, CHOCOLATE चॉकलेट। क्या क्या है बताइए, क्या क्या है? CHIR चेयर, CHILLI चिल्ली, CHILD चाइल्ड एंड CHOCOLATE चॉकलेट। क्या है? CHOCOLATE चॉकलेट। इसके बाद में है LUNCH लंच, BUNCH बंच, WACH वॉच, PACH पीच। क्या है? LUNCH लंच, BUNCH बंच, WATCH वॉच, PACH पीच। इसके बाद वाली ये लाइन है CHICKEN चिकन, CHEECH चीक, CHEQE चेक एंड CHRRY चेरी। क्या क्या है? CHICKEN चिकन, CHEECH चीक, CHEQE चेक एंड CHRRY चेरी। इसके बाद में ये वाली लाइन देखिए BITCH बीच, TACH टीच, PACH पीच एंड BACH बीच। ओके, ये है आपके CH साउंड वर्ड। तो हमने क्या पढ़े? CH साउंड वर्ड। क्या पढ़े? CH साउंड वर्ड। और अब हम क्या पढ़ेंगे? CK साउंड वर्ड। अब क्या पढ़ेंगे हम? CK साउंड वर्ड। क्या पढ़ेंगे? CK साउंड वर्ड। तो देखिए अब पढ़ेंगे हम CK साउंड वर्ड। ये है CK साउंड वर्ड। तो ये देखिए पेज नंबर चैप्टर नंबर 5 में पहले था CH साउंड वर्ड, अब है ये CK साउंड वर्ड। तो देखिए देखिए अब पढ़ेंगे हम CK साउंड वर्ड। तो इसमें देखिए DUCK डक,
LOC के लॉक, COC के कॉक, ROC के रॉक, SIC के सीक, KIC के किक, CLOC के क्लॉक, BLOC के ब्लॉक, TRUC के ट्रैक, FROC के फ्रॉक। ये हैं आपके CH साउंड वर्ड। कौन से हैं? CH साउंड वर्ड। कौन कौन से हैं? DUC के डक, DUC के डक, LOC के लॉक, LOC के लॉक, COC के कॉक, COC के कॉक, ROC के रॉक, ROC के रॉक, SIC के सीक, SIC के सीक, KIC के किक, KIC के किक, CLOC के क्लॉक, CLOC के क्लॉक, BLOC के ब्लॉक, BLOC के ब्लॉक, TRUC के ट्रैक, TRUC के ट्रैक, FROC के फ्रॉक, FROC के फ्रॉक। ये क्या है आपके? CK साउंड वर्ड। क्या है? CK साउंड वर्ड। कौन से साउंड वर्ड हैं? CK साउंड वर्ड। फिर से एक बार रिवाइज कीजिए। DUC के डक, DUC के डक, LOC के लॉक, LOC के लॉक, COC के कॉक, COC के कॉक, ROC के रॉक, ROC के रॉक, CIC के सिक, CIC के सिक, KIC के किक, KIC के किक, CLOC के क्लॉक, CLOC के क्लॉक, BLOC के ब्लॉक, BLOC के ब्लॉक, TRUC के ट्रैक, TRUC के ट्रैक, FROC के फ्रॉक, FROC के फ्रॉक। ये हैं आपके 10 CK वर्ड जो आपको लर्न करने हैं। जैसे आपको 10 CH साउंड वर्ड लर्न करने थे, वैसे ये CK साउंड लर्न करने हैं। ये आपकी बुक में दिए गए हैं। आपके कोर्स में 10 ही है, इसलिए 10 ही मैंने बताए हैं। 10 ही आपको लर्न करने हैं। अब आपकी बुक में देखिए क्या क्या है। देखिए, DUC के डक, LOC के लॉक, COC के कॉक, ROC के रॉक। इसके बाद में है SIC के सिक, KIC के किक, LIC के लिक, PIC के पिक। POC के ET पॉकेट, ROC के ET रॉकेट, CLOC के क्लॉक, BLOC ब्लॉक, BRC के ब्रेक, TRUC के ट्रक, FROC के फ्रॉक, TRC के ट्रैक। ये हैं आपके जो बुक में दिए गए हैं वो वाले साउंड वर्ड CH। तो देखिए कौन कौन से। DUC के डक, LOC के लॉक, COC के कॉक, ROC के रॉक, SIC के सिक, KIC के किक, LIC के लिक, PIC के पिक। इसके बाद में POC के ET पॉकेट, ROC के ET रॉकेट, CLOC के क्लॉक, BLOC के ब्लॉक, BRC के ब्रिक, TRUC के ट्रक, FROC के फ्रॉक एंड TRAC के ट्रैक। ये आपके बुक में दिए हुए हैं। ये आपका चैप्टर 5 कंप्लीट हुआ। कल हम इसके क्वेश्चन आंसर लर्न करेंगे। तो अब आप SW नोट कर लीजिए।
read and learn CH and CK sound word of चैप्टर 5 के CH और CK साउंड वर्ड आपको लर्न करने हैं। ये आपका SW हुआ। इसके साथ ओके बाय सी यू।